سامروس ہاسپٹل جہاں بیٹھے ہیں، سامروس ہاسپٹل کریم آباد کے علاقے میں ہے۔ یہ 2003 میں اسٹیبلش ہوئے، تقریباً 18 سال، یہ 18th اینیورسری ہم منا رہے ہیں۔ یہ ہر سال کیمپ لگتا ہے 25 دسمبر کو ٹو سیلیبریٹ آور اینیورسری۔ ہم اس طرح مناتے ہیں، فری، تمام پیشنٹ کو فری دیکھا جاتا ہے، تمام اسپیشلٹی کے ڈاکٹرز بیٹھے ہوتے ہیں، سب پیشنٹ کو فری دیکھا جاتا ہے۔ دوائیاں بھی ہمارے فارمیسیوٹیکل کمپنی وغیرہ کچھ ہیلپ کرتے ہیں، دوائیں فری دی جاتی ہیں جتنے پاسبل ہے۔ لیب میں بھی کافی حد تک ڈسکاؤنٹ، جیسے ابھی عیسیٰ لیب کے ساتھ ہے کلیبریشن، کچھ ٹیسٹ فری ہو رہا ہے۔ عیسیٰ لیبارٹری کے ساتھ شوگر ہے، تمام فری کر رہے ہیں ہم، کولیسٹرول فری کیا جا رہا ہے، بی ایم ڈی فری ہو رہا ہے، باقی ٹیسٹ پر 50% ڈسکاؤنٹ ہے۔ اس طرح سے کیمپ چل رہا ہے، یہ 18 سال سے یہ کیمپ الحمد للہ ہر سال بلا ناغا، یہ میری بیگم بیٹھی ہے کہیں گے بلا ناغا ہم کیمپ کرتے ہیں۔ اب تک اللہ کا شکر ہے، اس میں اللہ نے ہمت دی ہے، اب تک کر رہے ہیں اس کو، اب تک اللہ ہمت رہے گی ان شاء اللہ کرتے رہیں گے۔ اس طرح لوگوں کا فائدہ بھی ہوتا ہے، فری سروسز ملتی ہے، ظاہر ہے غریب طبقہ بہت زیادہ ہے، خاص طور سامنے رہتے ہیں تو ان کا ایڈوانٹیج ہوتا ہے۔ کم از کم 1200 سے 1500 تقریباً، جی یہ تمام ٹرن اپ جو ہے کم ہر سال تقریباً ایسی ہے ٹرن اپ ہوتا ہے، ابھی بھی 1200 نمبر چل رہا ہے۔ جی سر، یہ جی ابھی افتتاح ہو رہا ہے، جی ڈاکٹر فرح یہاں ہیں، اسی لیے آج میں اس کی انوگریشن، ان کا برانچ ایک ہمارے کولیبریشن کے ساتھ، اب ہمارا جو میں کہتا ہوں لیبارٹری ڈائگنوسٹک سروس انہوں نے امپاورڈ کر دیا وتھ ایزا لیب، یہ ہے امپاورمنٹ۔ اس جنرل ہاسپٹل راؤنڈ دا کلاک سروسز، 24 آور سروسز ہے، 24 گھنٹہ ایمرجنسیز، انٹینسو کیئر یونٹ، آئی سی یو، بی اے پی آئی سی یو، این آئی سی یو، نیونیٹل انٹینسو کیئر، پیڈیٹرک آئی سی یو، اس کے علاوہ تمام میٹرنل اینڈ چائلڈ ہیلتھ اور تمام شعبے اس میں موجود ہیں۔ لیکن زیادہ تر دوسرے جس طرح آپ نے منفرد کر رکھا، ہم پیڈیٹرک جو ہم یہ کروں اگر ڈفرینشیٹ کریں دوسرے ہاسپٹل سے، ہمارے پیڈیٹرک سروسز میں یا الحمد للہ نیونیٹل کیئر جو ہے آفٹر آغا خان اور لیاقت نیشنل تھرڈ پر آپ کے آتے ہیں، این آئی سی یو وغیرہ سروسز ہماری، اور این آئی سی یو ریفرل ہمارے آغا خان سے اور لیاقت نیشنل حیدرآباد، ہر جگہ سے الحمد للہ این آئی سی یو میں منفرد اگر کہا جائے تو پیڈیٹرک کے کال کر سکتا ہے، بیٹر دین ادر سینٹرس، جتنا ہمارے پیڈیٹرک کیئر ہے وہ بہتر ہے۔ جی السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر فرح عیسیٰ ہے، میں ڈائریکٹر ریڈیولوجی ہوں ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر میں۔ آج ہم سمروز ہاسپٹل میں اسی لیے آئے ہیں کیونکہ آج یہاں پہ ہماری لیب کا افتتاح بھی ہوا ہے، اور ہم لوگ بہت پراؤڈ فیل کر رہے ہیں کہ سمروز ہاسپٹل اور ڈاکٹر صاحب جیسے امیزنگ پیڈیاٹریشین اور میڈم جیسے امیزنگ ماشاء اللہ او بی گائنی کی اسپیشلسٹ کے ساتھ ہم موجود ہیں یہاں پہ سمروز میں، جہاں پہ انہوں نے فری کیمپ کا انعقاد کیا ہے۔ عیسیٰ لیب کا کام جیسے کہ آپ صحافیوں کو بھی معلوم ہے کہ ہم لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں، اور ہمارا فلاحی جو کمپوننٹ ہے ہماری آرگنائزیشن کا وہ یہ ہے کہ ہم لوگ جہاں جہاں ضرورت ہو اور جہاں جہاں کوالٹی چاہیے ہو ہم وہاں موجود ہوتے ہیں، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ظاہر کیونکہ ہم این جی او تو نہیں ہیں، لیکن پھر بھی ہمارا جو زیادہ تر جو فلاحی کاموں کا ایسپیکٹ ہے وہ آئی تھنک بہت سی این جی اوز سے بہت آگے جاتا ہے ماشاء اللہ۔ تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اسپیشلی یہاں پہ آج جو انہوں نے کیمپ لگایا ہوا ہے فری کیمپ، جس میں سے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ 1500 سے زیادہ لوگوں کو انہوں نے صبح سے دیکھا ہے، تو اس سے زیادہ بہتر کام کیا ہوگا جو سمروز ہاسپٹل نے آج کیا، اور عیسیٰ لیب ایک پارٹنر تھی جو ہے تھوڑا سا اپنا کام پلے کر رہی تھی یہاں پہ۔ تو بہت خوشی ہوئی یہاں پہ، اور آئی تھنک پاکستان کو آگے لے جانے کے حوالے سے جو میری اکیڈمی کا بھی کام ہے ہیلتھ ٹریننگس کا، تو میں یہی چاہوں گی کہ سمروز ہاسپٹل سے کہ اپنے کوالیفائڈ کینڈیڈیٹس کو آپ کے پاس بھیجوں تاکہ آپ لوگوں کی جو ہیلپ بھی ہو سکے اس کے لیے، اور یہ کہ ٹریننگس کے حوالے سے جو کریکٹ کینڈیڈیٹس ہیں ہیلتھ کے لیے، کہ تاکہ عوام کو بہتر سے بہتر ہم ہیلتھ پرووائڈ کر سکیں، اور اسی طرح سے پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ کووڈ کے حوالے سے تو آئی تھنک ہم لوگ نمبر ون ہیں، یہ کہ پھیلانے میں نہیں روکنے میں، اور ہماری ٹیسٹنگ جو ہے وہ ہم لوگ ود ان 8 آورز سے بلکہ سم ٹائمز بہت جلدی ہم لوگ رپورٹ نکالتے ہیں، اسپیشلی جہاں ضرورت ہوتی ہے۔ ایمرجنسی ایئر لائنس کی ٹریول، ساری ایئر لائنس ہم سے پارٹنرڈ ہیں، جتنی بھی ٹریول ہو رہی ہے، جو آ رہی ہے، جو جا رہے ہیں لوگ بیرون ممالک، اندرون ممالک آ رہے ہیں، ان سب کی ٹیسٹنگ ہم لوگ کرتے ہیں، اور اس سے یہ کہ پتہ چلتا ہے کہ عیسیٰ لیب کی کوالٹی جو ہے وہ یو نو اتنی اپروفڈ ہے کہ زیادہ تر لیبس یو نو راستے میں چھٹ گئی ہیں، اور عیسیٰ لیب ابھی تک پارٹنرڈ ہے، اور ایئرپورٹ پہ ہمارے جو سینٹرز موجود ہیں پی سی آر کے حوالے سے۔ اس کے علاوہ اسپیشل یہ ہے کہ ہم لوگ گھر گھر جا کے پی سی آر اٹھاتے ہیں، اور یہ کہ کسی کوئی اگر نہیں آ سکتا یا کووڈ کے پیشنٹ گھر پہ کسی کے موجود ہیں اور وہ ٹیسٹنگ کرانا چاہتے ہیں، تو ہوم سروس ہماری بہت فاسٹ، بہت ریپڈ ہے، اور لیبس کا یہ ہے کہ وہ دو دو دن کے بعد آتی ہیں کلیکشن کرنے کے لیے، ہمارا 2 گھنٹے ود ان 2 آورز ہم لوگ جو ہیں وہ دروازے پہ ہوتے ہیں۔
तो आई थिंक ये बहुत स्पेशल है इस टाइम में, कोविड के टाइम में आपको पता है इतनी अनसर्टेनिटीज हुई थी, लोग बीमार हुए, और मैं ये समझती हूँ कि हमारा जो स्टाफ है उनको सलाम है, क्योंकि हमारा स्टाफ अपनी जान पे खेल के कोविड के सैंपल्स कलेक्ट करता था, जब तक हमें पता भी नहीं था कि कोविड में किस तरह से ट्रीटमेंट करनी है, क्या करना है, और माशाल्लाह से कि हम लोग की प्रोटेक्शन और जो हम लोगों ने सिखाया उनको सेफ करने के अपने इन्फेक्शन कंट्रोल के लिए, तो वो बीमार नहीं हुए हमारा स्टाफ, बहुत लाइक मे बी 1% भी बीमार नहीं हुआ हमारा माशाल्लाह स्टाफ। खवातीन हैं स्पेशली हमारे सामने का इलाका है मूसा कॉलोनी और उसके अराउंड जो कच्ची आबादियाँ वगैरह हैं, उनकी खवातीन नॉर्मली ओपीडीज़ में नहीं अफोर्ड कर सकती हैं आना, तो वो उनको फ़ायदा होता है कि वो आ जाती हैं, और बहुत सारी चीज़ें हम उनके जहन में जो ख़राब ख्यालात हैं, गलत ख्यालात हैं, मिथ्स हैं बहुत सारी चीज़ों के बारे में, वो हम सही कर सकते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं, तो उनको ये फ़ायदा हो जाता है। कुछ दवाएं भी हम यहाँ से दे देते हैं और उनको ये भी समझा देते हैं कि आप आइंदा भी आके हमसे अगर सिर्फ पूछना चाहें तो हम आपको चार्ज नहीं करेंगे, आप आके हमसे कभी भी पूछ सकते हैं, मशवरा कर सकते हैं, तो ये खुशी होती है कि कम अज़ कम उन तक पहुँच सकते हैं हम, वरना नॉर्मली वो लोग अप्रोच नहीं करते, तो फ्री कैंप से ये फ़ायदा होता है, तो 2-3 घंटे में जितने लोगों को हम मुस्तफ़ीज़ कर सकें। बाकी अल्लाह का शुक्र है कि लोग आते हैं, भरोसा करते हैं, दिखाते हैं, अल्लाह का बहुत शुक्र है। जी जी पेशेंट के हिसाब से जी हाँ, मतलब कंप्लीट 2 बजे तक हमारे 2000 तक हो जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर ईसा लेबॉरेटरी और सैमरोज हॉस्पिटल के तावुन से यौमे कायद के मौके पे एक बहुत ही बेहतरीन दिन को सिलेक्ट किया गया, और उसको सेलिब्रेट करने के लिए एक बेहतरीन मौका यह था कि गरीबुल्लास आवाम के लिए एक फ्री कैंप का इनेकाद किया गया बाद तावुन ने सैमरोज हॉस्पिटल और ईसा लेबॉरेटरी की जानब से, जिसमें तकरीबन हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद हैं और इस वक्त तकरीबन 2000 के करीब लोग होने वाले हैं जो अब तक यहाँ पे शरीक हो चुके हैं। तो यहाँ पे सर BMT टेस्ट और शुगर टेस्ट और दूसरे जो रूटीन टेस्ट थे उनको हमने डिस्काउंट में और फ्री कॉस्ट अंजाम दिया डॉक्टर ईसा लेबॉरेटरी की जानिब से, और सैमरोज हॉस्पिटल की तरफ से फ्री OPD की गई और मेडिसिन का इंतज़ाम किया गया। तो ये तमाम चीज़ें मिला के बहुत बेहतरीन कैंप रहा आज के दिन के हवाले से, और उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह कि इस तरह के जो ख़ास दिन होंगे और उनमें हम इस तरह के कैंप मुनक्किद करते रहेंगे, क्योंकि डॉक्टर फरहान ईसा साहब जो CEO हैं डॉक्टर ईसा लेबॉरेटरी के, उनके हमारे से यही उन्हें हमें बताया गया है कि हम इस तरह की इवेंट्स ख़ास दिनों में रखते रहें ताकि अवामुल्लास को जितना फ़ायदा हो सके वो हो सके। ये डॉक्टर ईसा लेबॉरेटरी की जानिब आयशा मंजिल ब्रांच जो हमारी पहले वर्किंग कर रही थी उसी ब्रांच की सब ब्रांच बनाई गई है, जो कि सैमरोज हॉस्पिटल में हमने आज इसका इफ्तिताह किया है डॉक्टर ईसा लेबॉरेटरी की, और आज से डॉक्टर ईसा लेबॉरेटरी सैमरोज हॉस्पिटल में तमाम लेबॉरेटरी टेस्ट परफॉर्म करेगी। तो ये एक बहुत खुश आइन बात है लोगों के लिए कि एक अच्छी लेबॉरेटरी का इनका जो यहाँ पे हो गया है सैमरोज हॉस्पिटल में, डॉक्टर ईसा लेबॉरेटरी की नई ब्रांच यहाँ खुल गई है, तो उम्मीद करते हैं कि लोग इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे, एक अच्छी रिपोर्टिंग मैसर आ जाएगी और बहुत ही इकोनॉमिकल प्राइस के ऊपर लोग इसको हासिल कर सकेंगे। देखिए ब्रांचेस तो डॉक्टर ईसा लेबॉरेटरी की ओवरऑल कराची में तकरीबन 40 के करीब हैं, इसके अलावा अंदरून सिंध में हमारी 6 ब्रांचेस हैं, इसके अलावा लाहौर में, गुजरांवाला में, कोयटा में, पेशावर में, इस्लामाबाद में, ओवरऑल पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह एक ब्रांचेस का जाल जो है वो ईसा लेबॉरेटरी का फैल चुका है, और हम तमाम पूरे शहरों में तकरीबन पाकिस्तान के तमाम बड़े शहरों में मौजूद हैं और अपना कारकर्दगी पेश कर रहे हैं। आज के इवेंट के हवाले से मेरा नाम मिर्ज़ा सलमान नदीर है, मैनेजर ऑफ कस्टमर सर्विसेज को हम आयशा मंजिल ब्रांच और सैमरोज हॉस्पिटल को हम लोग देख रहे हैं। आज का इवेंट 25 दिसंबर के हवाले से हमारा कैंप का ये था कि हमने 4 चीज़ों पे एक डिस्काउंट ऑफर फ्री भी किया हुआ है और तमाम टेस्ट पे 50% डिस्काउंट भी किया हुआ है, जिसमें से शुगर है, कोलेस्ट्रॉल है, BMD है, और इन पे हम लोगों ने 50% फ्री ऑफ कॉस्ट किया हुआ और तमाम टेस्ट पे हम लोगों ने कॉम्प्लीमेंट्री करा हुआ। इसमें एक BMD के हवाले से ये था कि हमारे पास जो आजकल आपको पता शिकायत हैं मरीज़ों को, जॉइंट्स पेन है, मसले मसाइल हैं, तो हमने यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट का, क्योंकि यहाँ पे आबादी जो है ना एक थोड़ी सी हमारे एक निश्चित तबके की लगते हैं, बेचारे करा नहीं सकते क्योंकि 2500 का ये टेस्ट होता है जिसमें बेचारे क्या करें। तो सनी साहब के साथ और हमने मिलकर एक जॉइंट प्रोग्राम भी, जिसमें हमने कहा कि ये प्रोग्राम हमने करना है और इस टेस्ट को हमने अच्छे से अच्छा करना है, तो इस पर आवाम की फैसिलिटीज़ कराई और तमाम टेस्ट पर हमने इसको फ्री ऑफ कॉस्ट किया गया। और दूसरी बात ये है कि इंशाल्लाह ईसा लैब हमारे साथ, इनके साथ हम काम कर रहे हैं और माशाल्लाह तमाम टेस्ट भी हम लोग परफॉर्म करते हैं, कोरोना भी कर रहे हैं और होम सैम्पलिंग भी कर रहे हैं,
तो ये एक हमारे पार्ट है जो हम सैमरोज के साथ यहाँ पे कर रहे हैं। ऑर्थोपेडिक कंसल्टेंट मौजूद हैं जी, कौन कौन से खास कंसल्टेंट मौजूद हैं यहाँ पे? डॉक्टर समी हैं, डॉक्टर कादिर साहब हैं, यानी कि माशाल्लाह एक कंसल्टेंट लेवल है, एक बहुत बड़ा नाम है इनका और इनके साथ काम कर रहे हैं और माशाल्लाह से इनको कोई हमसे कोई ऐसे मसले भी नहीं है, माशाल्लाह बहुत प्रॉपर तरीके से सारे काम यहाँ पर हो रहे हैं। डॉक्टर ईसा के साथ आपकी कोलैबोरेशन, डॉक्टर ईसा लैब के साथ बहुत अच्छी कोलैबोरेशन के साथ हम यहाँ काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह सारे कंसल्टेंट के साथ मिलते हैं, कोई कंप्लेंट्स अगर जनरेट होती है तो उस पर बात भी की जाती है और सारे फर्दर प्रोसेस हम लोग उससे कर रहे होते हैं। इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त चीज़ें चल रही हैं। डॉक्टर सलमान हूँ मैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट यहाँ पर सैमरोज हॉस्पिटल में। यहाँ फ्री कैंप आज माशाल्लाह 18 साल हो गए सैमरोज हॉस्पिटल के सर्विसेज के और हर साल 25 दिसंबर के दिन में फ्री कैंप का अरेंजमेंट होता रहा है 18 साल से गुज़श्ता और ये माशाल्लाह अच्छी हॉस्पिटल की तरफ से और बाकी टीम जो भी हैं हॉस्पिटल के साथ जो तावन कर रही है उनका एक बहुत अच्छा स्पॉन्सरशिप और अच्छी कोलैबोरेशन रही है कि जिससे पेशेंट को मुख्तलिफ एंगल से हेल्प मिल जाती है, मेडिसिन फ्री प्रोवाइड हो जाती हैं पेशेंट को और उनके डिफरेंट डिसिप्लिन के डिपार्टमेंट्स के थ्रू चेकअप्स हो जाते हैं, डेंटल है, आई है, ENT, स्किन, चाइल्ड स्पेशलिस्ट, जनरल फिजिशियन, गायनी और कार्डियोलॉजिस्ट, ऑर्थोपेडिक, डिफरेंट डिपार्टमेंट एक साथ मल्टीपल एक ही टाइम में फ्री ऑफ कॉस्ट पेशेंट को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे होते हैं और फार्मास्यूटिकल कंपनीज का भी थैंक्स किया उनकी सपोर्ट से मेडिसिन भी फ्री ऑफ कॉस्ट पेशेंट को मिल जाती हैं, लैब के डिपार्टमेंट का भी थैंक्स किया उनके हेल्प से डिस्काउंट में लैब सर्विसेज पेशेंट को मिल सकती हैं और काफ़ी सिर्फ यहीं के नहीं पेशेंट दूर दराज इलाकों से आते हैं और मोर देन 1000-2000 से ऊपर तक के पेशेंट्स हमारे पास रिपोर्ट होते हैं हर कैंप में माशाल्लाह और वक्त के साथ साथ ये चीज़ें बढ़ती जा रही हैं। देखिए वैक्सीनेशन तो जहाँ जहाँ से हमें रिकमेंडेशन मिलती गई है 12 ईयर्स तक की मिनिमम एज हो गई है और होनी भी चाहिए कि जो जो हैं क्योंकि सबका कहीं ना कहीं क्राउड से और रश वाली जगहों से वास्ता पड़ता ही रहा है और ऑल्दो के काफ़ी हद तक जो है वैक्सीनेशन सक्सेसफुल रही हैं ऑल ओवर दी वर्ल्ड और जिसका बेनिफिट नज़र भी आ रहा है। जो आज से 1.5-2 साल पहले सिचुएशन स्टार्ट हुई थी पाकिस्तान में कि लॉकडाउन और स्मार्ट लॉकडाउन और डिफरेंट टाइमिंग्स उसमें चेंज होती रहीं, तो अब जब से वैक्सीनेशन हुई है उसके बाद से इन चीज़ों के खतरात भी टलते जा रहे हैं, नंबर ऑफ़ केसेस डिक्रीज हो रहे हैं, नंबर ऑफ़ डेथ डिक्रीज़ हो रही हैं, अल्लाह का शुक्र पाकिस्तान में डेथ फिर भी उस बाकी कंट्री के मुकाबले में कम रही थी जो दूसरे ममालिक में क्राइसिस रहे थे, लेकिन हमें अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का करम है कि बहुत सारी आफात से अल्लाह ताला ने बचाए रखा।